दोस्तों, इस समय आप एक स्टेशन पर हैं। आपको अपनी पत्नी के घर जाना है जो 20 किलोमीटर की दूरी पर है। आपका जाना वहां बहुत ज़रूरी है क्योंकि आपके साली की शादी है। आप टिकट खरीदने के लिए टिकट काउंटर पर जाते हैं, लेकिन आप क्या देखते हैं? आपकी जेब कट चुकी है। आपके पास खाना खाने तक के पैसे नहीं हैं। अब आप घर भी वापस नहीं जा सकते क्योंकि ट्रेन राइट टाइम पर है और वह अभी आने ही वाली है। कुछ समय बाद ट्रेन स्टेशन पर आ जाती है। अब आपको समझ नहीं आ रहा है कि ट्रेन में चढ़ा जाए कि नहीं, क्योंकि अगर ट्रेन में टिकट चेकर मिल गया तो वह आपकी बहुत ज़्यादा इज्जत खराब करेगा, क्योंकि आपके पास टिकट नहीं है और अब पैसे भी नहीं हैं। लेकिन अगर आप ट्रेन पर नहीं चढ़ पाए तो आपकी साली के साथ साथ आपकी पत्नी भी आपको गाली देगी, जो ठीक नहीं। इसलिए आप एक चालाक लोमड़ी की तरह ट्रेन की सबसे पिछली बोगी पर चढ़ जाते हैं, क्योंकि आप सोचते हैं कि आखिरी बोगी में टिकट चेकर बहुत ही लेट पहुंचते हैं और उससे पहले ट्रेन आपके घर ही पहुंच जाएगी जब टिकट चेकर आपके पास पहुंचेगा। लेकिन जैसे ही आप ट्रेन पर चढ़ते हैं तो आपकी सोच के उलट वहां पर एक टिकट चेकर घूम रहा होता है। अब आप बोगी से उतर भी नहीं सकते क्योंकि ट्रेन के दरवाजे बंद हो चुके हैं और ट्रेन स्पीड भी पकड़ चुकी है। टिकट चेकर आपसे 20 मीटर की दूरी पर है तथा वह लोगों की टिकट चेक कर रहा है। तभी एक व्यक्ति विदाउट टिकट पकड़ा जाता है तथा टिकट चेकर उस व्यक्ति से बहुत ही बदजुबानी से बात कर रहा है तथा उसके साथ बदतमीजी कर रहा है। उसकी जेब में हाथ डाल रहा है ताकि वह पैसे निकाल सके और वह सफल भी हो जाता है। इसी तरह का एक्शन वह दूसरे विदाउट टिकट व्यक्तियों के साथ भी कर रहा है। इस तरह की स्थिति देखने के बाद आपको पेशाब आ जाता है तथा पेशाब आने के साथ साथ आपको एक आइडिया भी आ जाता है कि आप टॉयलेट में जाकर छुप जाएं तथा तब बाहर निकलें जब टिकट चेकर आपकी बोगी में ना हो। आपने कुछ ऐसा ही किया, लेकिन कुछ समय बाद आपको लगता है कि किसी व्यक्ति ने उस टिकट चेकर को यह बता दिया है कि आप बिना टिकट के हैं और टॉयलेट में छुपे हुए हैं। टिकट चेकर जोर जोर से आपके टॉयलेट के दरवाजे को खटखटा रहा है तथा गालियां भी दे रहा है। लेकिन दोस्तों, इस खटखटाहट को थोड़ा ध्यान से सुनो। इसकी आवाज कुछ अलार्म घड़ी जैसी है तथा टिकट चेकर की आवाज आपके पिता जैसी। अरे हाँ, ये तो मैं सपना यानी यूट्यूब वीडियो देख रहा हूं। दोस्तों, आचार्य चाणक्य ने कहा था कि हमें दूसरों की गलतियों से सीखना चाहिए, क्योंकि आपका जीवन बहुत छोटा है गलतियां करने के लिए। वह व्यक्ति कोई और नहीं है, वह आप खुद ही हैं, क्योंकि आप उस ट्रेन में थे, सपने में। यकीन मानिए, आप इस सपने के बाद अपनी जेब नहीं कटवाएंगे। दोस्तों, हमारे जीवन में बहुत सी समस्याएं आती हैं। हमें इन समस्याओं को पहले एक सपने की तरह इसका मूल्यांकन करना चाहिए तथा उस बुरी स्थिति को अपने दिमाग से परिचित करवाना चाहिए जो इस समस्या में हो सकती है। तब आप देखेंगे कि आपका दिमाग उस समस्या से पूरे दल बल के साथ लड़ेगा और उसे खत्म कर देगा। धन्यवाद।